सब्सक्राइब करें मेरे YouTube चैनल सैवी सिंह को और प्रेस करें बेल आइकन को सारी लेटेस्ट यूजफुल अपडेट जानने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय YouTube चैनल सैवी सिंह। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ फूड कॉर्न को हमेशा के लिए दूर करने के लिए कुछ छोटे छोटे टिप्स हैं। कई बार पैरों के नीचे मोटा सफ़ेद गोलाकार सा गुच्छा बन जाता है और इसमें बहुत दर्द होता है और हम समझ भी नहीं पाते आखिर ये है क्या। दरअसल इसे फूड कॉर्न कहते हैं। इसका कारण टाइट जूते पहनना, ऊंची एडी के सैंडल पहनकर लगातार खड़े रहना, मोजों के बिदार जूते पहनना, बिना चप्पल के घूमना हो सकता है। फूड कॉर्न से छुटकारा पाने के लिए आप घरेलू तरीके भी अपना सकते हैं। इसे आप बहुत राहत महसूस करेंगे। इसमें सबसे पहले आता है सफ़ेद सिरका। फूड कॉर्न होने पर पैरों की खास देखभाल करने की ज़रूरत होती है। एक टेबल स्पून सफ़ेद सिरका और उसमें एक तिहाई भाग पानी मिक्स करके कॉर्न पर लगाएं। इसके बाद कॉर्न वाली जगह पर रात भर बैंडेज लगा कर छोड़ दें। आप सुबह प्यूमिक स्टोन से कॉर्न को रगड़ के साफ़ करें और इसके बाद इस पर नारियल का तेल लगा लें। ऐसा दिन में एक बार करें। फिर आता है बेकिंग सोडा। एक टप में गुनगुना पानी डालकर इसमें 3 चम्मच बेकिंग सोडा मिक्स करें और इस पानी में पैरों को 10-15 मिनट तक डुबो कर रखें। इसके बाद पैर साफ करके बैंडर से फुट कॉर्न को कवर कर लें। रात भर पैरों को ऐसा ही रखें और सुबह बैंडेज खोलकर प्यूमिक स्टोन से पैर साफ करें। बेकिंग सोडा, नींबू और पानी का पेस्ट बनाकर भी कॉर्न पर लगा सकते हैं। फिर आता है नींबू। नींबू कुदरती एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। 1 चम्मच नींबू के रस में लौंग भिगोकर 15 मिनट के लिए रख दो। अब इस रस को फुट कॉर्न पर लगा के मालिश करें। जब ये सूख जाए तो दोबारा फिर इसे रस लगाएं। दिन में 4-5 बार इसका रस लगाएं। फिर आता है हल्दी। हल्दी पाउडर में शहद मिक्स करके पेस्ट बनाएं और इसको अपने फुट कॉर्न पे लगाएं। इस पेस्ट को सूखने दें। दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करें। फिर आता है लहसुन। लहसुन की 1-2 कली का पेस्ट बनाकर फुट कॉर्न पे लगाएं और इसे बैंडेज से कवर करें। ये तरीके तब तक अपनाएं जब तक कॉर्न ख़त्म ना हो जाए। उम्मीद करती हूँ मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट भी करें। थैंक यू फ्रेंड्स।